और फ्रेंड्स आप देख सकते हैं कि हमारे सामने है जी आज एलजी का जो नॉन डीसी इन्वर्टर जो है वो एयर कंडीशनर उसका इंडोर का पीसीबी है। तो ये हमारे पास रिपेयरिंग के लिए आया है और जो सिंपल एसी होते हैं उसमें ये लगा होता है और इसमें काफ़ी चीज़ें मुख्तलिफ हैं नॉर्मली एक नॉर्मल जो पीसीबी होते हैं, क्योंकि एलजी जो है वो बनाता है जी। देखें यहाँ पे दो तारें देता है जो कि फ़ैन मोटर के लिए होती हैं और थोड़ी डिफरेंट मोटर होती है इसमें लगी। और इसके अलावा मैं आपको बताता हूँ कि इसमें वोल्टेज रेगुलेटर जो है ये वाला वोल्टेज रेगुलेटर अक्सर मिलता नहीं है, मुझे तो बाज़ार में बहुत कम मिला, तो इसकी जगह मैं दूसरा वोल्टेज रेगुलेटर लगाता हूँ। तो आप देख सकते हैं ये नंबर होता है इसका, लेकिन ये बाज़ार में आम अवेलेबल नहीं है, हर एक के पास नहीं होता है, इसको स्पेशली कहीं से ढूंढना पड़ता है। इसलिए इसके अलावा इसमें मैं आपको बताता हूँ कि इसका जो सिस्टम है वो कैसे काम करता है और ये मोटर इसकी कैसे काम करती है, बाकी जो चीज़ें हैं वो भी मैं एक्सप्लेन कर देता हूँ। अभी हम इसको ठीक भी करेंगे और इसका फॉल्ट भी मैं आपको बता देता हूँ कि इसमें इस वक्त क्या फॉल्ट है। तो देख सकते हैं कि अगर फिज़िकली मैं देखूँ तो फिज़िकली आप देख सकते हैं इस वक्त कि ये जो इसका कैपेसिटर है वो थोड़ा सा फूल गया हुआ है, तो ये जो है वो बिल्कुल काम नहीं कर रहा है। इसके अलावा हो सकता है इसका स्विचिंग आईसी भी जो है वो ख़राब हो या फिर किसी डायोड वगैरह में मसला हो। तो चलो मैं आपको पहले एक्सप्लेन करता हूँ, फिर इसको ठीक करते हैं कि इसमें क्या यानी कि मसला था, वो भी आपको साथ शेयर करूँगा। तो पहले तो सबसे पहले देखें जो इलेक्ट्रिक है, आप देख सकते हैं नॉर्मली देखें ये यहाँ से इन हो रही है और इन हो के तो जी नहीं सॉरी यहाँ पे इन होती है, यहाँ से इन होती है, जब स्विच करता है तो फिर इधर जाती है, क्योंकि आउट जहाँ से निकालता है तो फिर इधर आउट निकलता है। और ये यहाँ पे न्यूट्रल आ गई तो ये डायरेक्ट लाइन इधर न्यूट्रल आ जाती है। यूँ देखें यहाँ पे आगे फ्यूज़ लगा हुआ है और इसका देखें यहाँ पे अगर आप देख सकते हो तो यहाँ पे इसका फ्यूज़ जो है वो बर्न हो चुका है। इस वक्त मेरे पास जब आया रिपेयरिंग के लिए तो अभी तक मैंने इसमें से निकाला नहीं है, तो ये बर्न शुदा वो है फ्यूज़ है। इसके बाद देखें यहाँ पे एक कैपेसिटर लगा हुआ है, इससे पहले भी कैपेसिटर है, उसके बाद भी फिर कैपेसिटर है। तो ये कैपेसिटर है जी स्पाइक्स के लिए, फिर ये देखें लाइन फिल्टर है, फिर दोबारा से इसमें कैपेसिटर लगा हुआ है। तो ये तमाम चीज़ें जो है स्पाइक्स वगैरह को कंट्रोल करने के लिए, कोई फ्लक्चुएशन आती है तो ये ऑब्जॉर्व करते हैं। इसके बाद देखें यहाँ पे एक और कैपेसिटर सॉरी ये ZNR लगी हुई है जी। तो यहाँ पे इसके ZNR लगी हुई है ताकि ओवर वोल्टेजेस की सूरत में जो है वो उसको कंट्रोल किया जा सके। फिर देखें इसका जो है वो ब्रिज रेक्टिफिकेशन तो नहीं है, यहाँ पे डायोड्स लगाई गई हैं, तो ब्रिज रेक्टिफायर यहाँ पे क्रिएट किया गया है। तो यहाँ पे देखें ब्रिज रेक्टिफायर है और यहाँ से AC से DC में कन्वर्ट होता है। तो इसके बाद कन्वर्ट होने के बाद देखें ये NTC से यहाँ पे सेंसर भी एक लगा हुआ है, यहाँ से पास होती है इलेक्ट्रिक, पास होके तो ये यहाँ पे इस जो है वो कैपेसिटर में आ जाती है ताकि यहाँ पे इसको बूस्ट किया जा सके। तो बूस्ट होने के बाद ये इलेक्ट्रिक जो है वो यहाँ पे देखें एक स्विचिंग IC लगाया गया है जो कि है जी LN 500 PN, तो LN के 500 PN तो इसका नंबर है, आप देख सकते हैं। और ये यहाँ पे इंस्टॉल किया गया है और ये जो इसकी जो 1 2 3 4 इस तरफ की 4 पिनें हैं, ये तमाम की तमाम सोर्स पिनें हैं। इसके अलावा यहाँ पे देखें इसकी 8 जो 5 नंबर पिन है ये ड्रेन पिन है, जो 6 है वहाँ पे कुछ भी नहीं है। 7 नंबर जो है ये भी सोर्स पिन है और ये यहाँ पे जो आखिरी पिन है इसकी 8 नंबर, तो ये यहाँ पे जी फीडबैक का काम या कंट्रोल पिन यहाँ पे कहलाती है, या यहाँ पे कंट्रोल जो है वो वोल्टेज आते हैं। और वो वोल्टेज कहाँ से आते हैं जी, तो ये ऑप्टोकूपलर लगा हुआ है जी, तो ये ऑप्टोकूपलर जो है वो कंट्रोल वोल्टेज यहाँ पे जो है वो देता है। और इसके बाद जो है वो ये स्विचिंग IC जो है वो ऑन कर देता है सप्लाई को जब यहाँ पे कंट्रोल वोल्टेज आ जाते हैं, क्योंकि बाकी जो है इसमें कुछ भी इतना ख़ास नहीं है, ज़्यादा इनके कंट्रोल्स नहीं है, सिर्फ एक फीडबैक इसमें दिया जाता है बस, और इसके बाद ये स्विच हो जाता है। तो इसको जब ये ऑन कर देता है तो यहाँ पे ये चॉपर जो है वो यहाँ पे इलेक्ट्रिक बनना शुरू हो जाती है। तो जब बनती है तो DC टू DC जो है वो कन्वर्जन होती है, तो हमें फिर दूसरी साइड पे हमें जो है वो वोल्टेजेस मिलते हैं। और यहाँ पे देखें जो ये चॉपर है मैं आपको दिखा देता हूँ, तो देखें इसके 2 ही पिने हैं, ठीक है, इस साइड पे भी 2 ही हैं और इस साइड पे भी 2 ही हैं। तो यहाँ से वोल्टेजेस आएंगे बनेंगे और यहाँ पे हमें 12 वोल्ट मिलने चाहिए, तो 12 वोल्ट यहाँ पे आएंगे तो ही ये काम करेगा। तो 12 वोल्ट यहाँ पे बन गए। इसके बाद आगे जो है देखें इसके जब यहाँ से आ गया तो ये देखें मैं आपको दिखाता हूँ, ये वोल्टेज रेगुलेटर लगा हुआ है, नहीं सॉरी ये नहीं है जी, ये यहाँ से निकलता है 12 वोल्ट, 12 वोल्ट यहाँ से बन के
तो मैं एक मिनट चेक कर लूँ ज़रा। जी हाँ, यहाँ से मैंने अभी इसको चेक किया तो देखें यहाँ से ये पिन यहाँ पे इस तरफ आ रही है और ये पिन जो है देखें इस तरफ मैं आपको दिखाता हूँ। तो ये पिन जो है जंपर जो है ये यहाँ पे लगा हुआ है और ये जंपर के ज़रिए से फिर ये देखें आगे फिर जंपर है तो यहाँ पे इसके वोल्टेजेस बन रहे हैं। तो वोल्टेज आते हैं 12 वोल्ट इसके इनपुट पे और इसके आउटपुट से हमें 5 वोल्ट मिलते हैं जो कि ऑपरेशन करते हैं ऑपरेट करते हैं इस माइक्रो कंट्रोलर को और बाकी चीज़ों को। और यहाँ पे ये देखें ULN 2003 के 3 IC यहाँ पे लगे हुए हैं। तो ये काम करते हैं जी मुख्तलिफ स्विंग्स वगैरह को कंट्रोल करने के लिए, इस रिले को स्विच ऑन करने के लिए। इसके अलावा और भी काफ़ी इसमें मोटरें ज़्यादा लगी होती हैं क्योंकि इसकी वर्टिकली भी मोटर होती है और इसकी हॉरिजॉन्टल भी मोटर लगी होती है। तो ये तमाम चीज़ें सिर्फ उन मोटर्स को कंट्रोल करने के लिए यहाँ पे लगाई गई हैं। इसके अलावा आप देख सकते हैं कि फ़ैन का जो सिस्टम है वो मैं आपको समझाता हूँ कि इसका फ़ैन का सिस्टम कैसे करता है और बाद में फिर मैं आपको बताता हूँ कि इसमें वोल्टेज रेगुलेटर आपने दूसरा वाला कैसे लगाना है। क्योंकि अगर आप इसी पोजीशन में लगाएंगे तो ये क्या होता है, ये ख़राब हो जाता है, इसलिए कि इसकी पिनों में फ़र्क होता है। लेकिन मैं आगे चल के आपको बताता हूँ ये कैसे लगाना है आपने। तो देखें इसकी फ़ैन मोटर के 2 यानी कि तारें यहाँ से निकली होती हैं, आप देख सकते हैं। तो ये सिर्फ और सिर्फ लाइन और न्यूट्रल दी जाती है इसको जी, लाइन और न्यूट्रल आउट की जाती है। तो देखें यहाँ पे अगर हम देखें तो ये पिन जो है, ये पिन देखें यहाँ से डायरेक्टली जो है वो लाइन से हमें यहाँ पे मिल रही है, लाइन से यहाँ पे आ गई है। देखें एक मिनट मैं आपको फ़िल्टर से, और यहाँ पे आप देख सकते हैं कि लाइन फ़िल्टर से ये डायरेक्ट निकल रही है। तो देखें मैं आपको दिखाता हूँ, एक पिन जो है देखें यहाँ पे ये न्यूट्रल है, तो न्यूट्रल यहाँ पे देखें ये लगा हुआ है। और अगर इसकी दूसरी साइड से देखें तो ये न्यूट्रल आ गई वायर, और यहाँ से देखें लाइन फ़िल्टर है आगे, ये देखें लाइन फ़िल्टर लगा हुआ है यहाँ पे। तो लाइन फ़िल्टर से होके तो फिर इसके बाद देखें आगे पिन में आ जाता है और यहाँ से देखें डायरेक्ट जो है वो एक तार जो है वो इसको दे दी गई है, एक न्यूट्रल जो है वो डायरेक्ट हो गया। अब यहाँ पे रह गई जी बात ये इसकी फ़ेज़ की। तो फेज़ जो है इसका चलता है जी इस पूरे सिस्टम से, तो वो मैं आपको एक्सप्लेन कर देता हूँ। तो देखें यहाँ पे एक ऑप्टोकूपलर लगा हुआ है, तो ऑप्टोकूपलर जो है वो ऑपरेट होता है जी किसके ज़रिए से, ये ऑपरेट करता है जी इसको माइक्रो कंट्रोलर, डायरेक्टली माइक्रो कंट्रोलर इसको ऑन ऑफ करता है और ये फिर ऑन करता है आगे जी किस चीज़ को जी, यहाँ पे देखें एक ट्रायक लगा हुआ है जी। तो ये ट्रायक जो है वो जो है फिर ऑन होता है, तो फिर जाके तो ये जो है फ़ैन जो है वो ऑन हो जाता है। और जो फ़ैन मोटर होती है वो लाइन और न्यूट्रल यहाँ से जब आउट हो जाता है तो इसका कैपेसिटर जो है उसके साथ ही लगा होता है। और अक्सर अगर आपने का तजर्बा हुआ हो तो वहाँ पे कैपेसिटर उसका साथ ही होता है जो कि डायरेक्ट जो है ये लाइन न्यूट्रल वहाँ पे जाती है, तो यूँ वो मोटर जो है वो काम करना शुरू कर देती है। तो इस तरह से इसकी स्पीड को भी यहीं से कंट्रोल किया जाता है, क्योंकि जितना ज़्यादा ट्राई को जो वोल्टेजेस दिए जाएंगे तो उतना ज़्यादा वो ओपन होगा और इस तरह से वो स्पीड जो है वो स्लो और तेज़ होगी, क्योंकि वोल्टेजेस कम होने की सूरत में स्पीड कम हो जाएगी और वोल्टेजेस ज़्यादा होने की सूरत में स्पीड तेज़ हो जाएगी। तो इस तरह से इसको कंट्रोल किया जाता है। अब बात करते हैं जी यहाँ पे इसके जो सिस्टम है जी, ये ख़ास तौर पे जो मैंने पहले आपको बताया कि ये जो इसका ये वाला वोल्टेज रेगुलेटर है ये आसानी से नहीं अवेलेबल मार्केट में, और इसके लिए बहुत मुश्किल से जो है उसको ढूंढना पड़ता है। तो इसके लिए आप नॉर्मल वोल्टेज रेगुलेटर लगा सकते हैं, तो वो मैं आपको एक्सप्लेन कर देता हूँ आपने करना क्या है। अब यहाँ पे आप देख सकते हैं कि मैं आपको दिखाता हूँ, ये देखें मेरे पास एक वोल्टेज रेगुलेटर है जो कि सिंपली आम मार्केट से मिल जाता है और बहुत आसानी से मिल जाता है। 7805 वोल्टेज रेगुलेटर है और काफ़ी सस्ता भी होता है। अब यहाँ पे देखें इस वोल्टेज रेगुलेटर में और उसमें क्या फ़र्क है, तो मैं आपको बता देता हूँ। देखें इसका जो इनपुट है, देखें यहाँ पे ये इसका इनपुट होता है, ये इसका सेंटर वाला ग्राउंड होता है और इसकी ये जो आखिरी पिन है ये आउटपुट होता है। अब यहाँ पे अगर आप इसको लगाएंगे तो इसकी जो है पोलैरिटी चेंज होती है, वो मैं बता देता हूँ आपको। जब इसका मुंह इस तरफ है तो देखें इसका ये इनपुट होता है, ये ग्राउंड होता है और ये आउटपुट होता है। तो जब आप इसको लगाएंगे इस तरह से तो ये क्या करेगा, पूरे सर्किट को ही ख़राब कर देगा। तो आपने क्या करना है, बहुत सिंपल है जी, इसको उल्टा करके लगा देना है। तो आप जब उल्टा लगा देंगे तो इसकी जो है चीज़ें चेंज हो जाएंगी और सारा सिस्टम सेम हो जाएगा। तो यूँ ये फिर काम करता है। अगर आपने सीधा लगा दिया तो समझे आपने फिर पूरा पीसीबी जो है वो ख़राब हो जाएगा। तो इस तरह से ये आप आसानी से काम कर सकते हैं। अब यहाँ पे इस कैपेसिटर को हम पहले चेंज कर लेते हैं, फिर इसके बाद इसको ऑन करके देखते हैं। तो अगर ये ऑन नहीं होता तो फिर इसकी स्विचिंग और ये वोल्टेज वगैरह चेक करते हैं और इसको ठीक करके देखते हैं। अब यहाँ पे देखें मैंने इसको कैपेसिटर को चेंज कर दिया है, लेकिन इसके बावजूद भी ये जो है वो
फ्यूज़ को बर्न कर रहा है। तो देखें यहाँ पे फ्यूज़ भी चेंज किया था, तो मैंने क्या किया कि मैंने डायरेक्ट चेक किया इसको, तो जो कि एक अच्छी बात नहीं है। लेकिन चलें मैं इसको दोबारा से अभी आपके सामने चेक करता हूँ कि इसमें मसला क्या है, क्यों बार बार ये फ्यूज़ उड़ा रहा है। तो देखें इसका जो डायोड्स हैं इनमें मसला आया हुआ है, तो मैं आपको चेक करवाता हूँ। तो देखें ये जो देखें इसकी डायोड को हम देखते हैं, ब्रिज रेक्टिफायर डायोड्स को। तो ये देखें जब इस डायोड को देखते हैं तो ये डायोड बिल्कुल ठीक है। इसकी रिवर्स पोलैरिटी पे चेक कर लें तो ये बिल्कुल ठीक दिखा रही है। अब यहाँ पे देखें ये इस डायोड को देखते हैं तो ये देखें जी यहाँ पे ये 0 शो कर रही है। आप देख सकते हैं यहाँ पे 0 शो हो रहा है। तो अगर हम इसको पोलैरिटी चेंज करें तो फिर देखते हैं क्या होता है, तो फिर भी देखें 0 है। इसे अगली वाली जो है डायोड वो भी चेक कर लेते हैं। तो आप देख सकते हैं कि ये भी डायोड जो है वो 0 ही शो कर रही है। तो इनकी जो रेक्टिफायर डायोड्स हैं, ब्रिज रेक्टिफायर डायोड्स, वो ख़राब हो चुकी हैं और दो जो हैं अक्सर इसमें उड़ जाती हैं एक ही साइड की। तो ये देखें एक साइड की जो दो ब्रिज रेक्टिफायर्स हैं ये ख़त्म हो चुकी हैं। तो अब हम इनको भी चेंज कर देंगे। तो कैपेसिटर तो मैंने चेंज कर दिया है और इसके बाद देखते हैं कि आगे फिर इसकी क्या पोजीशन आती है। अब यहाँ पे आप देख सकते हैं कि ये ठीक हो चुका है। इसकी मैंने जो डायोड्स हैं वो मैंने चेंज कर दिए हैं। तो अब इसको इलेक्ट्रिक दे देते हैं जी, और ये इलेक्ट्रिक दी मैंने। और देखें जी इसको ऑन करेंगे और ये देखें जी ये इसकी लाइट जल गई है और ये यूँ काम करना शुरू कर दिया इसने, और इसकी आउट भी जो है इसने निकाल दी है। अब यहाँ पे हमारे पास टेस्टर होगा तो हम इसको चेक कर सकते हैं। तो यूँ ये पीसीबी जो है वो ठीक हो चुका है जी।